नमस्कार दोस्तों, क्या आपको अस्थमा की समस्या है? आजकल जो है मौसम चेंज हो रहा है और इस मौसम के अंदर जो है आपको सिम्पटम्स जो है एग्रावेट हो रहे हैं यानी कि बढ़ रहे हैं और आपको जो है रात को बहुत ज़्यादा कफ होती है, व्हीज़िंग साउंड आती है, जो है चेस्ट में गड़गड़ाहट महसूस होती है, व्हिस्लिंग साउंड आती है यानी कि सीटी सी बजती है जब आप सांस लेते हैं तो। एक होम रेमेडी का आप जो है यूज़ कर सकते हैं। अपनी मेडिसिन मत छोड़िए, मैं आपको मेडिसिन छोड़ने को नहीं बोल रही। आप जो डॉक्टर रिकमेंड कर रहा है उस मेडिसिन के साथ साथ आप होम रेमेडीज़ लें, जिससे जो है आपको तकलीफ़ ना हो। आप ले सकते हैं सरसों का तेल। आप थोड़े से सरसों के तेल के अंदर जो है कैम्फर यानी कि कपूर को गर्म कीजिए। हल्के गुनगुने तेल को जो है अपनी चेस्ट इस एरिया के अंदर सारे में हल्के हाथों से मसाज कीजिए, बैक पे और गर्दन पे। ये 3 जगह पे मसाज करके कवर करके सो जाएँगे तो आपको तकलीफ़ जो है ठीक रहेगी आपकी।